समझो, एक बात सुनाता हूँ। चीज़ को पूरी शिद्दत में जाओ, मिलने में कोई कारण मिल जाती। मेहनत करो, थोड़ा देर होगा बट बेस्ट मिलेगा, सबसे बेस्ट ही मिलेगा तुमको। सब बोलते तू सक्सेस नहीं हो पाएगा, बट कोई गारंटी देकर लिख सकता है तुम सक्सेस नहीं हो पाओगे? ऐसा नहीं होता। सक्सेस हर बंदा का जीवन में थोड़ा सा लेट में होता है, थोड़ा सा जल्द होता है।